फ्रेंड्स, आज मैं आपको यहाँ पर एक नुस्खा बताने जा रही हूँ जो आपको खांसी जुकाम में बहुत ज़्यादा राहत मिलाएगा। जैसे कि आपने देख लिया होगा, अदरक और शहद से आप अपनी खांसी और जुकाम को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं और ये बहुत ईजी है बनाना। तो इसको बनाने के लिए पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं हमें क्या करना है, उसके बाद मैं आपको इसके बारे में बताऊँगी। तो पहले हम यहाँ पर एक छन्नी ले लेते हैं और एक हमने बाउल ले लिया, आप देख रहे हैं। तो मैंने यहाँ पर ये अदरक को कद्दूकस कर लिया था और आप भी इसको कद्दूकस कर लीजिए। तो इसको हम यहाँ पर छान लेंगे। तो इसको हमें यहाँ पर छानना है और इसको अच्छे से प्रेस कर लेना है। तो इससे क्या होगा, जो इसका जूस है वो सारा निकल के इस कटोरी में आ जाएगा और हमें इसका अदरक का जूस मिल जाएगा। ठीक है, आपको अच्छे से इसको यूज़ कर लेना है। और जो ये अदरक बचता है हमारा, इसको आप अपनी चाय वगैरह में जिसमें भी ऐड करना चाहते हैं उसमें आप इसको ऐड कर लीजिए। अदरक आप जानते हैं सर्दियों में कितना टेस्टी लगता है और ऊपर से इसमें इतने सारे औषधीय गुण होते हैं जो कि हमारी खांसी वगैरह को दूर करने में बहुत हेल्प करता है। तो ये देखिए, इसका जो ये रस है ये हमारा तैयार हो गया है। तो हमें इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है, पानी वगैरह। ये हमें इसका जूस लेना है और हमें लेना है, कोई भी आप हनी ले सकते हैं। ये मेरे पास पतंजलि का हनी है, सॉरी थोड़ा सा गिर गया। तो आप इसमें यहाँ पर डाबर का, सॉरी कोई भी हनी ले सकते हैं। ठीक है, तो आप इसमें थोड़ा सा, जैसे कि ये 1 चम्मच मेरे पास अदरक का रस है, तो इसमें 1 चम्मच ही आप, 1 चम्मच या आधी चम्मच आप इसमें हनी डाल लीजिए। ठीक है, आप इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और अगर आपको और अच्छा बेनिफिट चाहिए तो आप इसमें काली मिर्च भी थोड़ी सी ऐड कर लीजिए। ये देखिए, चुटकी भर से भी कम आपको इसमें ये काली मिर्च ऐड करनी है और इसको अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लेना है। तो ये जो एक नुस्खा है, ये आपकी जो खांसी है पुरानी से भी पुरानी, उसको दूर ख़त्म कर देगा और आपको बहुत निजात दिलाएगा। आपको इसको कैसे लेना है, आपको इसको सुबह और शाम चाहे तो आप खाली पेट ले सकते हैं, अदरवाइज़ आप खाने के बाद इसको ले लीजिए। एक चम्मच या आधी चम्मच दिन में 2 से 3 बार आप इस नुस्खे को करिए और आप देखेंगे आपको इसको पीते ही आपको तुरंत इससे रिलीफ मिल जाएगा। और इसके बहुत सारे गुण हैं, आपके पेट को साफ़ कर देगा, पेट की दिक्कतों को दूर कर देगा और सर्दी खांसी में तो ये बहुत ही बढ़िया नुस्खा है। और अगर आप इससे दूसरा उपाय करना चाहते हैं तो ये भी है, ये चटनी अदरक और गुड़ की, इस रेसिपी पे आपको लिंक दे दूँगी, आप उसमें मेरी रेसिपी देख सकते हैं। तो सबसे बढ़िया नुस्खा आपको मैंने ये दोनों बता दिए हैं, आप इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपकी खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा वीडियो। आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें। थैंक यू सो मच।